हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपको एक होम्योपैथिक डॉक्टर रेकवेग R48 मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा, जो फेफड़ों के लिए, लंग्स के लिए, ट्यूबरकुलोसिस के लिए बहुत ही बेस्ट दवा है। इसमें कौन कौन सी दवाएं मिलाई गई है? सर्दी, खांसी, बुखार, सांस फूलना, छाती में दर्द होना और ट्यूबरकुलोसिस के लिए बहुत ही बेस्ट दवा है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और इसको कब लेना है, इसमें कौन कौन सी दवाएं मिलाई गई है और इसमें मूल तत्व क्या है, लक्षण क्या है, क्रिया विधि क्या है और इसकी खुराक की मात्रा क्या है और इसको कब लेना है, कैसे लेना है और साइड इफ़ेक्ट इसका क्या रहेगा, वो पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। यह इसमें एसिड पिक्रिन इसमें मिलाया गया है, जो आलस में तथा कंधों की हड्डियों के बीच में जलन और दर्द होता हो, ऐसी स्थिति में भी ये मेडिसिन काम आती है। और ब्रायोनिया इसमें मिलाया गया है, जो पसलियों के निकटवर्ती फेफड़ों की झिल्ली की सर्दी व क्षोभ को कम करती है। इसे फेफड़ों की झिल्ली के प्रदाह में देते हैं, जिसके कारण प्राय तपेदिक टीबी रोग विकसित होता है। जो ट्यूबरकुलोसिस से लंग्स खराब हो चुके हैं और लंग्स में इन्फेक्शन है, उसके लिए भी इस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है। डल्कामारा इसमें मिलाया गया है, जो जल प्रवण शारीरिक गठन वाले व्यक्तियों के अंगों के भीग जाने से दुष्परिणाम कंधों पर दबाव होना इसमें मिलाया गया है। और फेरमफोस इसमें मिलाया गया है। ठंड लगने के बाद ऊपरी आयु मार्गों की उत्तेजना तथा लगातार खांसी होने पर श्वास नलियों के जबरयुक्त प्रदाह तथा श्वास नलियों के ईद गिर्द होने वाले दर्द के साथ श्वास नलिका से जुड़े फेफड़ों के केंद्रित करते हुए फेफड़ों के तपेदिक साथ में जवरीय तथा उपजवरीय तापमानों में ये सर्दी, जुकाम, बुखार, इसमें सांस फूलना, छाती में दर्द होना, कई लक्षण हो सकते हैं। इन्फेक्शन होना, फेफड़ों में इन्फेक्शन होना और शारीरिक द्रव्यों के नष्ट हो जाने तथा कमजोरी देने वाली बीमारियों के बाद सामान्य बलवर्धक औषधि है। जैसे बुखार आने के बाद में एकदम शरीर टूटा टूटा सा रहता है, उस स्थिति में इसको दिया जाता है। फेफड़ों संबंधी रोगों, निमोनिया हो गया, तपेदिक हो गया, चुनिंदा प्रभाव हो गया, तो ऐसी स्थिति में फेफड़ों से संबंधित श्वास नली में कुछ परेशानी हो या बुखार, टाइफाइड जो भी हुआ हो, उससे वीकनेस आ गई हो, ऐसी स्थिति में इसका प्रयोग किया जाता है। और इसमें कैल्शियम कार्ब इसमें मिलाया गया है, जो रात में आने वाला पसीना, रात में अधिक पसीना आता हो तथा कंधों की हड्डियों के बीच की कमजोरी रोकने में, जैसे तपेदिक पूर्व लक्षणों के अक्सर होती है, और इसका प्रयोग किया जाता है। और दूसरी मेडिसिन इसमें मिलाई गई है, लाइकोपोडियम इसमें मिलाया गया है, जो लीवर के लिए बहुत ही प्रभावशाली है। लीवर को एकदम तंदुरुस्त करती है। लीवर डाउन रहता है, खाने पीने में दिक्कत आती है, भोजन अच्छे से नहीं कर पाते हैं, भूख नहीं लगती है, तो लीवर के लिए प्रभावशाली ये औषधि है। शरीर के बीमार अंगों में विषाक्त पदार्थ निकालने में सहायक सिद्ध होती है, भूख को बढ़ाती है। और सीपीआई इसमें मिलाया गया है, जो शारीरिक संरचना पर सामान्य प्रभाव, शरीर के लिए सामान्य बलवर्धक औषधि है। जैसे बेचैनी होना, कमजोरी होना, शक्ति का अभाव होना, थकान थकान सी महसूस होना, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। और
साइलिसिया इसमें मिलाया गया है, जो फेफड़ों के शोथ तथा फेफड़ों की वायु कोशिका की जलन में प्रभावी है। जैसे छाती में दर्द होती हो, फेफड़ों में छाती में जलन होती हो, एसिडिटी की वजह से होती हो या कई कारण से भी हो सकती है। ये दवा मुख्यतः संरचनात्मक दुर्बलता पर कार्य करती है, विशेष फेफड़ों की तथा तपेदिक पूर्व कमजोरी की स्थितियों में। तपेदिक में इसका प्रयोग बलवर्धक औषधि के रूप में तथा शरीर के संरचनात्मक सुधार में किया जाता है। श्वास, दमा तथा सर्दी आदि से होने वाली कमजोरी में भी इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे ट्यूबरकुलोसिस कैसा भी हो, उसमें बहुत ही जल्दी आराम आपको मिलता है। इसको लेने का तरीका क्या है वो हम जानेंगे, इसकी खुराक की मात्रा क्या रहेगी, और भी हम इसका लक्षण जान लेते हैं। फेफड़ों की दुर्बलता तथा तपेदिक रोग। जो तपेदिक का मतलब होता है ट्यूबरकुलोसिस रोग की प्रारंभिक अवस्था, श्वास, दमा, सांस फूलना, थोड़ा बहुत चलने पर सांस फूलना, थोड़ा बहुत उठने बैठने में सांस फूलना, उस स्थिति में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और पुराना फेफड़ों संबंधी नज़ला होना, अत्यधिक धूम्रपान से उत्पन्न खांसी में पूरक औषधि, ऊपरी आयु मार्गों के सभी प्रकार के नज़ला संबंधी प्रभावों में पूरक तथा वैकल्पिक दवा, कंधों की हड्डियों के बीच दर्द या दुर्बलता, बेचैनी, रात में पसीना निकलना आदि में इसका मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये बहुत ही बेस्ट दवा है टीबी के मरीजों के लिए, तो बहुत ही रामबाण दवा है। इसकी खुराक की मात्रा प्रतिदिन 3 बार भोजन के पूर्व थोड़े पानी में 10 से 15 बूंदें लेना चाहिए। पीठ के दर्द में दवा की यही खुराक प्रत्येक 5 से 10 मिनट पर लेते रहना चाहिए। तो दोस्तों, इसका लेने का तरीका बता दिया। ये बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, आप इसका प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद। अगर चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।